नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। नंबर 1, दालचीनी का सेवन करें। अगर आपको खांसी की समस्या होती है तो आप दालचीनी वाली चाय पिए। चाय को कप में डालने के बाद एक चुटकी नमक डालें, इससे भी आपको काफ़ी राहत महसूस होगी। साथ ही साथ खांसी की समस्या धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। नंबर 2, तुलसी का पत्ते का सेवन। अगर आपको खांसी की समस्या होती है तो आप तुलसी के 4 पत्तों को दिन में 3 बार 4 बार चबा चबा कर खाएं। इससे खांसी की समस्या दूर हो जाएगी। साथ ही साथ सीने में दर्द की समस्या नहीं होगी और शरीर भी ऊर्जावान रहेगा। नंबर 3, इलायची का सेवन। सर्दी खांसी के दौरान आपका इम्यून सिस्टम काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, जिससे शरीर में बीमारी होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए आप इलायची का सेवन करें। इससे शरीर की इम्यूनिटी अच्छी रहेगी और खांसी की समस्या से भी तुरंत राहत मिलेगी। इसीलिए आप एक काम ज़रूर करें।